जय हिंद दोस्तों। हम आज करेली लेक हिमाचल प्रदेश धर्मशाला के लेक पर 26 जनवरी को राष्ट्रीय ध्वज लहराने के लिए निकले थे। आज डे 1 था और कल से ही मौसम ख़राब होने के कारण बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुआ है। चारों साइड लगभग 3-3 फीट स्नोफॉल हुआ है। डे 1 में ही हमें करेली लेक का जो गांव है करेली विलेज, वहाँ पर भी स्नो देखने मिली। यहाँ के लोग बता रहे हैं कि लगभग 6 साल बाद इतनी स्नोफॉल हुई है। अब आगे देखते हैं। आप सबकी शुभकामनाएं चाहिए। जय हिंद, जय भारत।